तो सभी लोग आशा करेंगे बहुत ही अच्छी होंगे गाइस। मैं विजय, आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल विजय। तो फ्रेंड्स, आज एक भाई ने मुझे कॉल करके ऑर्डर दिया था जो कि साउथ 24 से, ठीक है। तो उन्होंने और जो ऑर्डर किया था 500 प्लस 500 पावरफुल एम्पलीफायर। तो भाई के लिए मैंने बना के बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है और आपको दिखाना चाहता हूँ किस तरह का कंप्लीट किया है, क्या क्या लगाया है, क्या क्या नहीं लगाया, सारा कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। और किसी को अगर इस तरह का एम्पलीफायर पसंद आता है वो भी ऑर्डर दे सकते हैं। तो इस तरह का भाई के जो ऑर्डर दिया है, तो चलो देख लेते हैं आज की 500 प्लस 500 वाट वो किस लेवल का बनाई है, वो आज देख लेते हैं। चलो देख सकते हो आज की जो 500 प्लस 500 वाट एम्पलीफायर है, जो कि पावर एम्पलीफायर, वो कुछ इस तरह का मैंने बनाई है। जो कि आप देख सकते हो इसमें 500 प्लस 500 है, डुअल चैनल पे है, जिनमें ये मास्टर वॉल्यूम है, बेस है, मीटर ट्रेवल है, दूसरे साइड भी है। और इस चैनल का इस तरफ का प्रोटेक्ट एलईडी और स्पीकर प्रोटेक्शन एलईडी है, पावर एलईडी, स्पीकर प्रोटेक्शन एलईडी है, इस तरफ के भी इस साइड का है। और इनपुट चेंजिंग के लिए मैंने स्विच रखा है, जो कि मिक्सर से चलाना हो या ब्लूटूथ से चलाना हो, दोनों की चेंजिंग स्विच है, पावर स्विच है। और दोनों की तरफ 2 व्यू मीटर आपको देखने को मिल जाएगी। और हैंडल वगैरह देखिए। और वही कोबरा का हमारा जो है डुअल चैनल कैबिनेट है, उसमें हमने बना के बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है भैया का। तो इसके पीछे हम घुमा के दिखा देते हैं, इस पीछे इसका मैंने क्या क्या सिस्टम रखा है। और उसके बाद इसको आपको खोल के दिखाने वाला हूँ, खोल के इसके अंदर मैंने क्या क्या कनेक्शन किया है। तो 2 चैनल के लिए 2 फैन मिल जाएगा, और 2 चैनल के लिए 2 500 वाट और 500 वाट, 2 ऊपर नीचे रख जाएगा। और 2 इनपुट मिलेगा, 2 आउटपुट मिलेगा। इस तरफ जो लाइन इन लिखा है इस तरफ का, और इस तरफ का इनपुट है, और इस तरफ का जो 2 है आउटपुट है। किसी दूसरे एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। 2 फ्यूज मिल जाता है और हेवी एसी कॉर्ड लीड मिल जाता है, ठीक है। तो पीछे का आपको दिखा दिया। तो चलो अब बारी है अंदर का। तो अंदर का व्यू जो किस तरह का है आपको दिखाता हूँ। अभी देखिए अंदर का मैंने काम किस तरह किया है। तो बहुत भारी है, तो चलो देख लेते हैं। इसको अंदर ऊपर ढक्कन खोल लेते हैं। तो गाइस अंदर का व्यू देख सकते हो। अंदर का जो वायरिंग वगैरह, कनेक्शन वगैरह सारा देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ किए हैं हमने। और 2 500 वाट की 2 हमने बोर्ड लगाई है, जो कि सेलकॉन की है, हमारा कलकत्ता का। और इसमें भी स्पीकर प्रोटेक्शन इनबिल्ड है। आपको स्पीकर प्रोटेक्शन अलग से कोई लगाना पड़ता नहीं है। बहुत सारे अभी जो 500 वाट आगे था, जिस पे आपको स्पीकर प्रोटेक्शन अलग से लगाना पड़ता है, लेकिन हमने इस बोर्ड के साथ स्पीकर प्रोटेक्शन इनबिल्ड लिया है, जो कि 1 2 3 4 5। तो 5 ट्रांजिस्टर नीचे है, 5 ट्रांजिस्टर नीचे ऊपर है, ऊपर नीचे करके 10 ट्रांजिस्टर है इस साइड भी। और मैंने 25 एम्पेयर का एक ट्रांसफार्मर दी है, जो कि 55 का है। और दोनों चलन के दोनों पीछे हमने फ़ैन लगा दिया, जो कि हाई स्पीड वाला फ़ैन, जो एम्पलीफायर को गर्म होने से रोकता है। और इसके हिसाब से हमने 6 कैपेसिटर 10,000 माइक्रोफैराड 100 वोल्ट कैपेसिटर मैंने 6 पीस लगाई है। उसका पीसीबी पे माउंट करके इधर भी फ्यूज प्रोटेक्शन आप देख सकते हो, फ्यूज प्रोटेक्शन है। और 12012 के लिए अलग सा प्रोटेक्शन है। और 7805 एक रेगुलेटर आईसी है, जो कि 5 वोल्ट इस ब्लूटूथ को चलाने के लिए है। और हमारा जो 5458 आईसी 2 आईसी के जो स्टीरियो वेस्टेबल बोर्ड है, हमने वो लगाई है, ठीक है। और स्पीकर टर्मिनल वगैरह पीछे देख लीजिए। और आउटपुट इनपुट का कनेक्शन भी देख लीजिए, बिल्कुल जो है फिनिशिंग के साथ हमने बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। और इसमें का ये जो पीछे 2 फैन चल रहे हैं, फ़ैन के लिए मैंने अलग सा एक 12 वोल्ट 2 एम्पेयर का, मतलब 12 वोल्ट 2 एम्पेयर का एक एसएमपीएस लगाई है। जो कि ये जो फ़ैन है, फ़ैन को अलग से मैंने पावर दी है, इस ट्रांसफार्मर से निकला नहीं है 12 जीरो का, इसलिए मैंने एक अलग सा पावर सप्लाई देके इसको दोनों फ़ैन को चला रहे हैं, ठीक है। और एलईडी व्यू मीटर देख लीजिए, कनेक्शन बिल्कुल ओके मतलब कर लिया है। और इस साइड से दिखा दूँ तो देखिए वायरिंग वगैरह देखिए, वायरिंग बिल्कुल जो है आपको फिनिशिंग मिलेगा। तो गाइस आप सभी को बोलूँगा जो ऑर्डर देना चाहते हो, प्लीज़ मेरे को थोड़ा सा 3 से 4 दिन एक एम्पलीफायर के लिए टाइम देना पड़ता है। नहीं तो अगर जल्दी से अगर करोगे तो इस तरह का फिनिशिंग वायर आपको नहीं मिलेगा। अगर जल्दी में नहीं चाहते तो थोड़ा टाइम लेकर आप ऑर्डर को कंफर्म कीजिए। टाइम देने के बाद आपको इस तरह का हम फिनिशिंग करके आपको देंगे, ठीक है। तो भैया ने थोड़ा सा टाइम दिया था, तो इसलिए मैंने आपको जो है जो भैया को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ दे रहा हूँ। भैया को बोलूँगा किस तरह का लगा, प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना। आपका एम्पलीफायर मैंने जो जो बना के हमने कंप्लीट कर दिए हैं, आपको कैसा लगा। तो इसके बाद आपको हम इसका जो टेस्टिंग वीडियो अभी दिखाएंगे। तो हमने क्या करेंगे, 2 बेस का हमारा है, 2000 वाट का 1000 वाट का बेस है 15 इंची का। हम 2 15 इंच इसमें लोड डालेंगे, एक चैनल पे 5000 वाट, एक चैनल पे 1000 वाट लोड डाल के आपको दिखाएंगे टेस्टिंग वीडियो। बिल्कुल की भी आवाज़ नहीं फटेगा। तो आपको नहीं बोलूँगा कि आप लोग 1000 वाट
स्पीकर लगा के आप आउटडोर में चलाइए। तो इन पे इनका कैपेसिटी के अनुसार ही आप चलाइए, जो कि 500 प्लस 500 1000 वाट इसका आउटपुट है 4 ओम्स पे। तो 4 ओम्स पे आपको इसमें 500 प्लस 500 आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। अगर 8 ओम्स में चलाना चाहते हो तो हाइस्टली आप लोगों को एक चैनल पे 400 400 800 वाट तक मिलेगा, ठीक है। तो अगर 4 ओम्स पे चलाएंगे तो 500 वाट आपको आराम से मिल जाएगा। तो चलो फटाफट से हम क्या करते हैं, स्पीकर का जो वायर है हम लगा लेते हैं, स्पीकर का वायर, ठीक है, और आपको टेस्टिंग वीडियो दिखाता हूँ। तो आप लोग तब तक आप फटाफट से आप लोग हेडफोन पहन लीजिए। हेडफोन पहनने से आपको इसका क्वालिटी आपको पता चलेगा, तब जाके आप नॉर्मली साउंड मोबाइल से सुनेंगे तो इस तरह का क्वालिटी आपको बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो चलो देख लेते हैं इसका साउंड टेस्टिंग। मैं स्पीकर को फटाफट से लगा लेता हूँ, दिखा देता हूँ इसको जो हमने स्पीकर कनेक्ट किया है वो किस तरह का किए हैं। तो देखिए ऊपर एक चैनल पे हमने लगाया, नीचे एक चैनल पे लगाया, ठीक है। तो अभी हम ब्लूटूथ से चलाने वाले हैं। तो ब्लूटूथ को हम कनेक्ट करने पहले 0 कर लेते हैं वॉल्यूम को। तो हम पावर दे रहे हैं, आप लोगों के सामने देखिए स्पीकर प्रोटेक्शन ग्लो हो चुका है। ग्रीन एलईडी अगर जल गया तो मतलब आप मान लो जो एम्पलीफायर ओके है। तो हम ब्लूटूथ मोड पे ले आएंगे अभी। तो फ्रेंड्स हमने गाना को सिलेक्ट कर लिया। अभी चलो आप लोग हेडफोन पहन लेंगे शायद, तो चलो अब हम साउंड को देते हैं। देखिए तो गाना प्ले हो चुका है। पहले हम एक चैनल का देख लेते हैं, एक चैनल पे किस तरह का साउंड आ रहा है। मैंने मेमोरी कार्ड को लगा दिया है, ठीक है। तो चलो पहले हम एक चैनल का साउंड टेस्टिंग सुनेंगे, फिर दूसरा चैनल का सुनेंगे, उसके बाद टोटली एक साथ सुनेंगे किस तरह का साउंड क्वालिटी देता है। तो चलो हम पहले एक साउंड को देते हैं। मैंने गाना को पॉज करके रखा है, तो पॉज को खोल देते हैं। तो मैंने एक ओडिशा का एक वायरल डीजे सॉन्ग मैंने लगाई है, तो चलो सुन लेते हैं। उसका बेस को थोड़ा 0 कम कर देते हैं, ठीक है। तो सुनिए। तो गाइस एक चैनल का आपको सुन लिया है, दूसरे चैनल को सुन लेते हैं थोड़ा। तो गाइस दोनों चैनल का मैंने अलग अलग करके सुना दिया है। अब जो हम टेस्टिंग कर देने वाले हैं 2 चैनल का, तो ये तो दुकान का सारा सामान देख रहे हो ना, सामान गिरने वाला है। क्योंकि 2 अगर बॉक्स को हम साउंड दे दें इस तरह बेस का, तो छाती तो हिलने वाला है गाइस, छाती हिलने वाला है। तो आप लोग अगर हेडफोन पहने हो तो इसका आपको मज़ा आएगा। अगर नहीं हेडफोन पहने हो आपको स्पीकर, जो मोबाइल का जो स्पीकर होता है वो फट जाएगा शायद, क्योंकि इसका जो साउंड है बहुत ज़्यादा होने वाला है। तो देखिए साउंड को टेस्टिंग सुनिए थोड़ा। तो चलो अभी दोनों को दे देते हैं। डीजे राजीव रिमिक्स शांतिचिया झिकरा शेर। तो गाइस साउंड का टेस्टिंग कैसा लगा, प्लीज़ आप लोग तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और साउंड का जो बेस क्वालिटी है वो किस तरह लगा वो स्पेशली आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस तरह का अगर एम्पलीफायर आपको भी ऑर्डर देना है, मेरे से लेना है, तो व्हाट्सएप नंबर नीचे शो कर रहे हो, उसी पर आप मैसेज करके इस तरह का एम्पलीफायर ले सकते हो, दुकान पे आके ले सकते हो, या हम लोग ऑल इंडिया डिलीवरी भी कर देते हैं। तो ये जो भाई साहब है वो नहीं आने वाले हैं, इसको हम डिलीवरी करने वाले हैं, जो कि साउथ 24 जाने वाला है, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। और इस तरह नए नए वीडियो आपको देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना पड़ेगा।
तो चलो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत।